हाय दोस्तों, आज आपको अपना फ़ोन अपने पीसी से कनेक्ट कैसे करेंगे विदाउट किसी यूएसबी केबल के। आप बिना किसी यूएसबी केबल के आप अपने पीसी से अपना फ़ोन कैसे कनेक्ट कर सकते हैं, तो आज हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले अपने फ़ोन में आप जाके ये शेयर में जाएंगे। ठीक है, इसके बाद आप एक लेफ़्ट हैंड पे एक क्लिक करेंगे, जिससे कि आपको ये खुल के आ जाएगा कनेक्ट टू कंप्यूटर। इसके बाद इस स्टार्ट बटन को क्लिक करेंगे। इसमें एक टाइप कनेक्शन पूछ रहा है, आपको इस पर क्लिक करके ओके करना है और इस नंबर को अपने पीसी में डालना है, माई कंप्यूटर में। इससे पहले आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आपका फ़ोन और आपका पीसी दोनों एक ही सेम नेटवर्क से कनेक्ट होने चाहिए, यानी कि सेम वाईफाई से कनेक्ट होने चाहिए या फिर किसी सेम हॉटस्पॉट से कनेक्ट होनी चाहिए, जब भी आपको ये कनेक्ट हो पाएंगे। तो आपको जो ये नंबर दिया हुआ है, ये नंबर अपने पीसी में डालना है। माई कंप्यूटर में जाके अभी करके आपको बताते हैं कैसे होगा ये। तो ये देखिए, अब अपने माई कंप्यूटर में गए और ये कंप्यूटर खोला और ऊपर का जो ऑप्शन है, ये इस वाले हिस्से में आपको ये डालना है वो नंबर जो भी हमने आपको बताया था कि जो कोड आया वो यहाँ पर डालेंगे और एक सिंपली एक एंटर करेंगे। देखिए, ये नंबर डाला है। सेम आपको नंबर डालना है, FTP से स्टार्टिंग। ओके, सेम आपको डालना है और उसके बाद देखिए आपका सारा फ़ोन का सब आपके पीसी में आ गया। इसके बाद आप कॉपी कर सकते हैं, कट कॉपी कर सकते हैं, कुछ भी आप इससे आप कॉपी कर सकते हैं। ठीक है, आपका बिना यूएसबी केबल से ही आपका फ़ोन से आपका पीसी कनेक्ट हो गया है। ये देखिए, तो इस तरह आप अपने बिना यूएसबी केबल से अपना फ़ोन को अपने पीसी से कनेक्ट कर सकते हैं।